दो दोस्त रात के वक्त चल रहे हैं जब वो एक आइसक्रीम ट्रक को अजीब सा म्यूजिक बजाते हुए सुनते हैं। एक दोस्त मजाक में कहता है कि ये कोई भूत है जो आसिफ ज़दा आइसक्रीम बेच रहा है। दूसरा दोस्त डर जाता है लेकिन फिर भी हंसता है। अचानक ट्रक उनके करीब रुक जाता है और दोनों सकते में आ जाते हैं। फिर ड्राइवर अपनी आइसक्रीम गिराकर चीख मारता है और भाग जाता है, जिससे दोनों दोस्त इतना हंसते हैं कि सांस लेना मुश्किल हो जाता है।